अस्सलाम वालेकुम। सारा मकसूद ऐसा मोम फ्लेवर से हलीम बनाई। ये दाल थे हमारे पास, माश की दाल, मूंगी की दाल। ये हमारे पास प्याज है, उस प्याज में जो है ना फ्राई करूँगी। ये लहसुन का तड़का लगाएंगे इसमें। ये पे लहसुन ब्राउन हो गया हमारा, इसमें पानी हल्का सा लगाऊंगी। ये देखिए जी, प्याज और लहसुन को करके हम इसमें चिकन शामिल कर दिया। ये अब इसमें हमने हल्दी डाली, ये पेस्ट डाल दी हमने, जो प्याज है ना उसकी ग्रेवी डाली। ये चिकन भून लिया अच्छे से हमने ना, अच्छे से बनाई हो गया इसकी चिकन की। ये देखें बहुत अच्छे से हो गया। अब इसमें हम दाल शामिल करेंगे। हमारी दाल जाएगी इसमें। ये चिकन गया है, दाल जाएगी, ये हमारी दाल चलेगी। ये हमारी हलीम जो तैयार होगी, इसमें अदरक का तड़का लगा रही हूँ मैं। ये तड़का हमारा रेडी हो गया, तड़का लग गया। ये हलीम हमारी रेडी हो गई।